Oh yes, absolutely. Now, viewers, in a recent address where Rahul Gandhi once again stirred a massive controversy by accusing the judiciary of bias against scheduled tribes. So, Isha, and also to tell our viewers, this is not the first time when the Congress leaders have cast aspersions on the judiciary. It seems that it has essentially become a pattern for the Congress leaders to question the judiciary time and again. Oh yes, similar of what had happened, and this was Rahul Gandhi, who was at a conference where he once again went on to make similar statements. Let's get you the story in detail. In an attempt to sow discord, Rahul Gandhi seems to have misfired yet again. From sorting to divide the army along religious and caste lines, नरेंद्र मोदी ने दो तरीके के जवान बना दिए। एक जो गरीबों का बेटा होगा, दलितों का, आदिवासियों का, पिछड़ों का, गरीब जनरल कास्ट परिवारों का बेटा होगा, माइनॉरिटी का बेटा होगा, और दूसरा जो अमीर घर का बेटा होगा। to propagating falsehoods regarding the Prime Minister's caste. आप लोगों का भयंकर बेवकूफ बनाया जा रहा है। नरेंद्र मोदी जी ओबीसी नहीं पैदा हुए थे। नरेंद्र मोदी जी तेली कास्ट के गुजरात में व्यक्ति पैदा हुए थे। Rahul has now accused the top court of the country of prejudice against the scheduled tribes. दो चीफ मिनिस्टर अरेस्ट हुए, दो हुए। आदिवासी चीफ मिनिस्टर अभी भी अंदर है। अजीब सी बात है, इंटरेस्टिंग बात है। दो चीफ मिनिस्टर है, मतलब दो स्टेट्स ने इन लोगों को इलेक्ट किया है, और आदिवासी चीफ मिनिस्टर पहले जेल गया और आज तक नहीं निकला। In a bid to salvage one ND ally, he unwittingly dealt a blow to another. कांग्रेस के शहजादे राहुल गांधी, जिन्होंने अभी अभी स्वीकारा कि दादी माँ, पिताजी और मम्मी जी के द्वारा चलाई गई सरकार लोअर कास्ट के खिलाफ अलाइंड होती थी, कोट अनकोट, अब ऐसे शहजादे जुडिशरी के ऊपर भी सवाल खड़े करने लग गए। His remark has now fetched a flurry of reactions. कल राहुल गांधी जी ने भी एक बड़ा सच स्वीकार किया। उन्होंने स्वयं ये कहा एक कार्यक्रम में जिसका नाम था संविधान सम्मान सम्मेलन, उन्होंने साफ कहा कि पूरा सिस्टम लोअर कास्ट के खिलाफ है। मैं अंदर रह के सिस्टम को देख रहा हूं। राहुल गांधी जी ने इस सिस्टम को अंदर रहकर देखा है और अब बोल रहे हैं कि पूरा सिस्टम लोअर कास्ट के खिलाफ है। Like a powerful X-ray, Rahul Gandhi's self-goal remarks have completely exposed the intolerant and prejudiced anti-lower caste mindset that prevailed when Indira Gandhi, Rajiv Gandhi and Manmohan Singh were prime ministers. Mr. Rahul Gandhi's remarks cannot be brushed aside lightly because he is the ultimate insider in the Congress. As he said yesterday, since his birth he's been inside the system, he understands the system from inside. And he said, I know whom the system favors and whom the system attacks. I've been to all the Prime Minister's house, be it my grandmother or father or Manmohan Singh. And he said, the system is aligned against the lower caste. शुक्र है कि एक नौजवान को इस बात का एहसास हो गया कि निचली लोगों के लिए सिस्टम ठीक नहीं था, किसी भी स्टेज पे महसूस हो गया। 47 में जब हिंदुस्तान आज़ाद हो गया तो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो सिस्टम बना वो आज तक चलता रहा, और उसमें 2014 के बाद एक तब्दीली जब आ गई और हुकूमत उन लोगों के पास चली गई जो धर्म की राजनीति कर रहे हैं, और बहुत सी चीज़ें ऐसी सामने आने लगी जो शायद पास्ट में नहीं थी। राहुल गांधी चूँकि मगरबी बंगाल से चल के महाराष्ट्र तक आ गया,
और यहाँ से कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक आ गया और उसने लोगों के साथ मिला, बैठा, उसको लगा कि भाई सिस्टम में ख़राबी है और नौजवान आदमी है, आने वाले वक्त में इस चीज़ को ठीक करने के लिए अगर वो समझता है सिस्टम को ठीक करना है, तो मैं भी समझता हूँ कि हिंदुस्तान के अंदर ये जंग है हैव एंड हैव नॉट्स। तो ये जंग जो है वो कब ख़त्म होगी ये आने वाला वक्त बताएगा। As the D-Day approaches, is this yet another tired attempt at divisive politics? This time at a cost of an ally?